رضا ہے ہم غلامان احمد رضا ہے ہر کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں ہے ہلو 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 السلام علیکم جی کون بول رہا ہے السلام علیکم کون بول رہے ہیں بھائی آپ ہم بول رہے ہیں یہاں سے جو ہے آپ نے جو تھا اس میں سرکار حضرت معصیہ کو گالی دے رہے ہیں آپ کہاں سے بول رہے ہیں میں ادھر سے بول رہا ہوں ادھر سیتاپور سے سیتاپور سے کیا نام ہے آپ کا جی آپ کا نام کیا ہے میرا نام نور الحسن نور الحسن کس مسلک لگتے ہیں کس مسلک سے ہیں آپ مسلک سے ہیں ہاں کس مسلک سے ہیں آپ آپ کا مسلک کون سا ہے نہیں یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ مسلک پوچھ رہے ہیں کیا بات ہے یہ بہت زیادہ ڈر رہے ہو کیا ہاں ڈر لگ رہا آپ سے اچھا بہت زیادہ اتنا کہاں ڈر رہے ہیں بھیا آپ بھی انسان ہم بھی انسان نہیں تو آپ مسلک کیوں نہیں بتا رہے پھر مسلک بتاؤ نا آپ سرکار کو بتاؤ پہلے آپ کیا کہتے ہیں حضرت معصیہ کو امیر معصیہ کو گالی دے رہے ہیں اس میں جو ہے ارے وہ میں بعد میں بتاؤں گا آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کا مسلک کون سا مسلک سے کیا مطلب ہے بھائی صاحب آپ تو مطلب ڈر رہے ہو نا میں تو ارے یار ہنفی تو ہو ہنفی تو دیوبندی بھی کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو بریلوی بھی کہہ رہے ہیں آپ کون سے ہنفی ہیں آپ تو بھائی صاحب بات یہ ہے دیوبندی بھی بریلوی بھی ہنفی کہہ رہے ہیں مسلک تو چار ہے پانچواں تو کوئی ہے بھی نہیں میں چار کا مذہب والا پانچواں ماننے والا کیا کہتے ہیں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علی فرماتا ہے کہ کیا کہتے ہیں پانچواں ماننے والا کافر ہے فرماتا ہے ہاں اچھا تو پانچواں ماننا پانچواں تو کوئی مسلک ہی نہیں ہے حضرت صاحب تو آپ کا کون سا مسلک ہے ان میں چار میں ہم لوگ ہنفی ہیں ہنفی تو ہو لیکن کس کے پیچھے پڑتے ہو اس وقت نماز کس کے پیچھے پڑھتے ہو کوئی دوسرے میں نماز پڑھنے والے ہم جہاں پر ہم اپنے اپنے نماز پڑھتے ہیں اپنے بریلی والوں کے پیچھے بریلی والوں کو اعلیٰ حضرت کو بول رہے ہو کہ اعلیٰ حضرت فرماتا ہے جی جی فرماتا نہیں ہے تو کیا فرماتی ہے چاہیے کہیں اچھا تو یہ آپ سے کس نے کہا کہ میں حضرت امیر معاویہ کو گالی دے رہا ہوں ہاں اس کا ریکارڈنگ میں نے یہ اتنا آیا تو وہی سن رہا تھا میں میری ریکارڈنگ سن رہے تھے ہاں اس میں جو ہے سورہ منافقین جو ہے آپ پڑھ رہے ہیں کہ ایک دو نمبر ہو تھا اس میں تو میں نے ریاضی کا نمبر لگا ہے اچھا تو آپ کو غلط فہمی ہے پھر مجھے جانتے ہیں آپ میں جانتا تو نہیں ہوں پہلی بات تو آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا ہے کہ نہیں نہ تو میں سلام کا جواب نہیں دوں آپ کے تو آپ منافق ہیں نا منافق آپ ہیں جو آپ اپنے مسئلے کو چھپا رہے ہیں میں منافق نہیں ہوں میں تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام ہوں سرکار یہی تو بات ہے نا ہاں میں تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام ہوں اور ہم بینک سنو آپ سن لو بات میری پوری بات سنو آپ پوری بات سنو آپ بڑبڑ کرو گے اب آپ بڑبڑ کرو گے میری نہیں سنو گے اب تمہارے اب تمہارے شیطان انگلی کرنے لگے گا میری نہیں سنو گے اب میری بھی سن لو نا میں سن تو رہا ہوں آپ کی ہاں سنو میری میں سلام کا جواب ارے میری سن تو لو نا سرکار میں سلام کا جواب مسلمان کے دیتا ہوں میں منافق کے سلام کا جواب نہیں دیتا ہوں کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ منافق تمہیں سلام کرے تو ان کے سلام کا جواب نہ دو وہ بیمار پڑے انہیں دیکھنے مت جاؤ مر جائیں ان کی نماز جنازہ مت پڑھو ان کے ساتھ نماز نہ پڑھو منافق تم ہو میں نے ایسے سمجھ لیا میں بتا رہا ہوں آپ کو میں نے ایسے سمجھ لیا کہ میں نے آپ سے پوچھا مسلک آپ کا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ منافق کی سب سے پہلی پہچان یہ ہوگی کہ وہ اپنی پہچان چھپائے گا کیا پہچان بتاؤ تو آپ نے پہچان چھپائی نہیں آپ نے کہہ دیا میں ہنفی ہوں اب ہم ڈنکے کی چھوٹ پر کہتے ہیں کہ ہم ہنفی ہیں اور ہمیں آج ہم وہ ہنفی ہیں جنہیں بریلوی کہا جاتا ہم وہ ہنفی ہیں جنہیں آج بریلوی لوگ کہتے ہیں ہم ڈنکے کی چھوٹ پر کہتے ہیں اور تم نے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کی جس سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ تم منافق ہو پکے والے اور اللہ کے امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کرنے والے کو میں کافر مانتا ہوں اب بتاؤ تم کیا مانتے ہو تو بتاؤ پہلے وہی تو بات ہے وہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں لیکن آپ سمجھ نہیں رہے ہیں سرکار نہیں آپ نہیں سمجھ رہے آپ نے مجھے فون تو کر دیا آپ مجھے جانتے نہیں مولا علی کا گستاخ کون ہے مولا علی کا گستاخ کون ہوا وہ بھی کافر ہی ہے
ये माशाल्लाह ये बात है। मौला हसन का, मौला हुसैन का, अरे सहाबा इकराम में से किसी की भी कोई यार गुस्ताखी करता है, सहाबा इकराम की तो बात है, ये सहाबा की बात है और ये तो इतरत की बात है ना, ये मौला अली हसन हुसैन की बात है, मौला अली की बात है, तो वही तो आपने कहा कि मौला अली का गुस्ताख जो है वो काफी है, है ना, तो मौला अली के गुस्ताख पर लानत भेजो। कौन है मौला अली का गुस्ताख? अरे कोई भी हो, मैं कहता मैं हूँ चाहे मेरा बाप क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा बाप क्या तुम हो, कोई भी हो है कि नहीं। पहले तुम मुझे वो रिकॉर्डिंग बताओ, मैंने रिकॉर्डिंग में कौन सी मैं अमीर माफिया की गुस्ताई की है? सरकार वो बात आपके दिखाऊंगा, आपकी मुनाफिकत है, देखिए आप मुनाफिक साबित हो गए आप अभी, हाँ आपकी मुनाफिकत है, आप जिस तरह उससे बात करने के लिए आए, सुन लो आप मेरी बात सुनो, बड़ बड़ मत करो, अब जिस तरह मुझसे बात करने के लिए आए हैं, बात करने का तरीका ये होता है कि आपने मुझे कॉल किया, कॉल करके मुझसे कहते कि भी इस मौजू में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, तो मैं तुम्हारे घर का रास्ता तुम्हें दिखलाता। फिर जो सहाबा इकराम में से किसी की भी गुस्ताखी करे और सहाबा इकराम के गुस्ताखी करने वाले को मुसलमान कहे कि वो मुसलमान है, वो भी काफिर है। तो मौला अली सहाबी नहीं है? अरे मौला अली सहाबी कौन कह रहे नहीं है, कितने की गुस्ताखी है ना, मानते हो सहाबी है? हाँ मानते हैं, तुम हनफी हो, तुम देवबंदी हो, तो सहाबी की गुस्ताखी करे वो कौन है? तुम हनफी हो और देवबंदी हो, और तुम्हारे रशीद अहमद गंगोही जिन्हें तुम खुतब आलम कहते हो, वो अपनी किताब फतावा रशीदिया में लिखते हैं कि तमाम सहाबा की तकफीर करने वाला, सुन लो, तमाम सहाबा की तकफीर करने वाला अहले सुन्नत व जमात से खारिज ना होगा, बल्कि वो मुसलमान है। तुम्हारे रशीद अहमद गंगोही कह रहे हैं, तो रशीद अहमद गंगोही कौन हुए मुझे बताओ ना, रशीद अहमद गंगोही मुझे ये बताओ कि तुम्हारे रशीद अहमद गंगोही ये कह रहे हैं कि सहाबा की तकबीर करने वाला अहले सुन्नत व जमात से खारिज ना होगा। अरे मौला अली की बात मैं पूछ रहा हूँ, वो पहले मुझे जवाब दो ना, मौला अली की बात क्या मैं ये पूछ रहा, क्या सहाबियों में मौला अली नहीं आते हैं? सहाबा इकराम में मौला अली नहीं आते हैं? मुझे ये बताइए मुनासिब साहब, गुस्ताख पे लानत करो मुनासिब साहब, मुझे ये बताइए कि जो सहाबा इकराम को ये कहता हो, नहीं सुनोगे, नहीं सुनोगे, मुनासिबत दिखलाओगे? आप मुनाफिक पहले हो मेरी, क्या? मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी सब सुन, मुनाफिक आप हो, आप अपनी पहचान ही छुपा रहे हो और यहाँ मुनाफिकत दिखा रहे हो। जो सहाबा इकराम में से किसी की तकदीर करे, सुनो सुनो पूरी सुनो पूरी सुनो पूरी सुनो पूरी सुनो अरे पूरी सुनो पूरी सुन लो जरा पूरी सुनो तो नबी बड़े पहले सुन लो, वो अली कौन है? नबी बड़े अली कौन है? अली कौन है? मैं क्या कह रहा हूँ, नबी बड़ा है सहाबी बड़ा है ये बताओ। पहले अपने बोलने का लहजा सही करो, तुम्हें लहजा नहीं आता बोलने का, नबी की शान में गुस्ताखी कर रहे हो तुम, नबी को भी अभी तबे कर रहे हो तुम, तुम्हें बोलने का तरीका नहीं बिल्कुल, अरे किस गंदे धर्म के हो तुम, सहाबी बड़ा है किस गंदे धर्म के हो तुम ये बताओ, मेरी सुन नहीं रहे हो, अपनी बड़बड़ किए जा रहे हो, बदतमीज कौन कर रहा है? बदतमीज कौन कर रहा है? सुअर थान भी तुम्हारा, सुअर थान भी था वो, अपने आपको लिख रहा है कि मैं अपने आपको कुत्ते और सुअर से बेहतर समझता हूँ, और किसी को यकीन ना हो तो मैं हलफ उठा सकता हूँ, तुम्हारा साधना भी कह रहा है इस बात को, तुम मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ मुनासिब साहब, आप बदकलामी कर रहे हो कि जो ये कहे, मेरे सवाल के जवाब नहीं दोगे, नफरत किया उसने मुझसे, नफरत किया, हाँ सही है, मुझसे नफरत किया उसने, अल्लाह पाक से नफरत किया, ठीक, अल्लाह पाक ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम कुल्ला सालिकुन इलाहिन अजरन इल्लल मवद्दतल फिल कुर्बा, बोल बदतमीज बोल बोल, अल्लाह क्या कह रहा? मैं बोलूं? बोल अल्लाह क्या कह रहा है? ये मुंह बंद करके सुनेगा? ये क्या कहा? मुंह बंद करके सुनेगा जाहिल? ओ जाहिल, अरे जाहिल तू है, मजहूल, अरे तू जाहिल है, तू जाहिल भी, मुनासिब भी, कुत्ता भी, सुअर भी, बंदर भी, तू सब कुछ है। मेरी सुन, तेरा रशीद अहमद गंगोही लूटी लिख रहा है कि सहाबा की तकदीर करने वाला पहले सुनने से खारिज वाली को सुन रहा है, हमें बताते सुन रहा है, अब इसकी दुगना शैतान उंगली करने लगा, दुगना उंगली पर झूठी झूठी तोहमत लगा रहा है कि मैंने अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी की है, जबकि अमीर मुआविया की शान में जो गुस्ताखी करते हैं ये मर्दूद शैतान खुद गुस्ताख है, मैं उसे काफिर मानता हूँ, अब ये मेरी सुन नहीं रहा, अरे तुझे बता रहा हूँ मैं, कुत्ते सुअर के, सुअर की औलाद में तुझे बता रहा हूँ, सुअर सुअर सुन, सुअर तू मेरी सुन, अब गुस्ताख तेरा खुतबे आलम था, वो कह रहा है कि तमाम सहाबा की तकबीर करने वाला अहले सुन्नत से खारिज ना होगा, अरे कौन है गुस्ताख, तुम हो गुस्ताख, अब गुस्ताख तुम हो, गुस्ताख तुम हो, गुस्ताखों
देखिए सामने हजरात, इसकी फिक्र में कैसी सरकार मुझे कर रहा देखो, देखो ये बदतमीजी कर रहा है और इसकी फिक्र में कैसी शैतान उंगली कर रहा है। देखो इसको नहीं रहा है बदतमीजों पर लाना तो, बदतमीजों पर लाना तो, मौला अली के दुश्मनों पे लाना तो, खुद ही दलील हो रहा है दुश्मनों पे लाना, खुद ही दलील। मैं कहता हूँ लाना तो उन पर, लाना तो उन पर भी, जो ये कहें कि नबी के सहाबा की तस्वीर करने वाला अहले सुन्नत का खारिज ना होगा उस पर भी लानत हो, लानत हो उस पर भी लानत हो, जो हजरत अमीर बाजवे की शान में गुस्ताई करे उस पर भी लानत हो, और जो सहाबा इकराम में से किसी की भी गुस्ताई करे उस पर लानत हो, उस पर भी लानत हो, उस पर भी लानत हो, अल्लाह के दुश्मनों पे लानत हो, हां लानत हो उस पर भी लानत हो। तुम अल्लाह के भी दुश्मन हो, नबी के भी दुश्मन हो, सहाबा के भी दुश्मन हो, दुश्मनों पे लानत हो। अबे तुमने अल्लाह को नहीं छोड़ा, अल्लाह ताला झूठ बोलने पर कादिर है, तुमने लिख दिया तो तुम तो सबसे बड़े लानती हो। तुमने नबी को नहीं छोड़ा, नबी के जैसा इन जानवर को पागल को बता दिया, तुम सबसे बड़े लानती कौन है? मौला हसन हुसैन के कातिलों पे लानत हो, मौला हसन हुसैन के कातिलों पे लानत हो। मौला हसन हुसैन के कातिलों पे लानत हो। और इसकी जुबर में शैतान उंगली कर रहा है, सुन नहीं रहा है। मौला खातून जन्नत, जन्नत नहीं होता, जन्नत नहीं होता, जाहिल जाहिल जन्नत नहीं होता, जन्नत नहीं है, जन्नत जाहिल जन्नत नहीं है, जन्नत जाहिल कहाँ से आ गया? मुनाफों पे लानत हो, हाँ तुझ पे लानत हो, उससे बड़ा मुनाफिक कोई नहीं है। तूने पहचान छुपाई अपनी और मुझे सलाम कर रहा है और कह रहा तुमने मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया, मैं तेरे काफिर का सलाम का जवाब दूंगा। काफिर तू काफिर है, तू मुनाफिक है। चल अमीर माजिया के गांड में घुसा देता के सामने ये है राबी, ये है राबी, देखिए आधा बात करने के लिए अमीर माजिया की शान में गुस्ताखी क्यों करते हो? मैं तुझे काफिर मानता हूँ, तू अमीर माजिया का गुस्ताख है, तू काफिर है पक्का, तू काफिर है पक्का, तू पक्का काफिर है। बात करेगा अरे बात करेगा तरीके से, बात कर लिया, चल बात कर लिया, बात कर लिया, बात कर लिया, तरीके से बात कर, कल तरीके से बात कर, पता चलाना तेरा कौन है, शिया है शिया, लाना तो लाना तो लाना कर बात, कर बात, ये तो हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमा दिया था कि तुम सारी जिंदगी ऐसी रहोगे, ऐसे ही तुम्हारे आंसू में रुकेंगे। हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा था दमिश्क में कि तुम्हारे आंसू नहीं रुकेंगे जब तुम्हें रो रो के दिखला रहे थे, या काम कर अपना चल। अब बात कर मुझसे तो इसी मौजूद पर, अब बात कर बन के आया था अमीर माजिया की शान में गुस्सा ही करते हो, एक मुनाफिक कैसा है बन के मुनाफिक, मुनाफिक अपनी पहचान दोबारा आपको बता रहा है अपने आपको, हंजी मुझसे हंजी बता रहा है अपने आपको मुझसे, ये हंजी बता रहा है, देखिए सामने नजरात सुन लो, मुसलमानों इन लोगों से अपने ईमान की बात करो, ईमान अपने बचाओ इनसे, देखो ये इतना बड़ा गुस्सा है, देखो मुझसे कह रहा था कि मैं हंसी हूँ और ये पक्का राबी है और ये वो है जो इसका फिर निकला नया मोलाई फिर निकला, देखो मोलाई फिर निकला कितना बड़ा जाहिर है, पता नहीं कि साथ में जन्नत कहा जाएगा, जन्नत कहा जाएगा। अब बात कर, कर मुझसे बात कर, कर मुझसे बात कर, अब तू है कौन, अब तू हमारे नहीं है, तू गाड़ी का फिर भाग गया हूँ सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जाकर वो करे मुनाजिर, वही है तू, कर बात कर, अरे बात कर, अगर तू अपने बाप की असल औलाद बात कर, बात कर, ऐसे क्या फायदा है ऐसे करने से, चल जा अपना काम कर, तू बात नहीं कर पा रहा। लेकिन सामने हजार की है कारी अहमद हसन, अब ये देखो मैं चैलेंज कर रहा हूँ, तू बात कर ले इस बार मुझसे, बात कर, लाना तो लाना, बात कर, लाना तो मौला, तू अगर अपने बाप की असल औलाद है तो मूसा की पैदावार नहीं है, तो बात कर इससे, बात कर इससे, अरे इस बात की मूसा की पैदावार, मूसा की पैदावार, बात कर तुमसे, गाली गलौज करता तू फिर भागता आगे मैं सुप्रीम कोर्ट में मामला करूंगा, बात कर मुझसे, आया मुखा मुनाफिक मुझसे बन के मैं हंसी हूँ, हंसी कह रहा अपने आपको, चल तेरी दुगो में शैतान उंगली करने लगा, तू बात ना करेगा जा। हेलो हेलो, हाँ जी नूरुल हसन, हेलो हाँ हेलो, अरे नूरुल हसन फोन काट कर क्यों भाग गए थे, ऐसे भागोगे फोन काट कर, नहीं हवा खराब हो गई, हमसे कह रहे थे हम डर रहे हैं, तुमसे डर रहे हैं हम, और फोन काट कर खुद भाग रहे हो। हेलो हाँ हेलो, अब तुम आवाज में नहीं आ गई, नहीं आ रही आवाज, कौन भैया? मैं कह रहा हूँ नूरुल हसन साहब, फोन काट कर क्यों भाग रहे हो, तुम तो कह रहे थे कि तुम डर रहे हो इतने भैया, हमसे काहे डर रहे हो और फोन काट कर खुद भाग रहे हो, क्या हुआ? हुआ ये कि मैंने अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी की थी, आपने कहा कि मैं अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी कर रहा हूँ, तो मैं अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी करने वाले को काफिर मानता हूँ, आप क्या मानते हैं? कौन बिरादर हो तुम, क्या रिश्ता करोगे क्या मेरे साथ में किसी का? हेलो मैं कह रहा हूँ क्या रिश्ता दोगे मुझे किसी का, बिरादर पूछ रहे हो, कौन हो बताओ तो यार। अरे तुमने मुझे परसों फोन किया था दिन में, नहीं अच्छा भूल गए मुझे, मेरा नाम मोहम्मद ताहिर रजा कादरी है।
शाहिद रजा कादरी, क्या कहना चाहते हैं? रजा कादरी, मैं ये कहना चाहता हूँ, आपने मुझे कॉल करके मुझसे ये कहा कि तुमने अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी की है, तो पहले तुमने ये झूठ बोला कि मैंने अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी की है। दूसरा झूठ तुमने ये बोला कि तुम हनफी हो, समझे ना, तो ये मुनाफिक की पहचान होती है। और फिर तुम गाली गलौज करने लगे मुझे, गाली भी तुमने बची मुझे, तो ये मुनाफिक की पूरी पहचान तुमने दिखला दी, तुम पक्के मुनाफिक हो। गाली तुम दे रहे थे का हम दे रहे? मैं सुबह रिकॉर्डिंग डालूंगा, पता लग जाएगा गाली किसने दी है, सब पता लग जाएगा। ये रिकॉर्डिंग तुम्हारी सुबह मैं यूट्यूब पर डाल दूंगा इंशाल्लाह, समझे ना, पता लग जाएगा गाली किसने बची है। तो बात सही है, सही है ना, वो गाली किसने बची है, मैं तुम्हारा नंबर के साथ में डालूंगा, इसे टेंशन मत लो आप, तुम्हारे पास फोन आएंगे उनका जवाब दे देना कि गाली किसने बची है। मैं तुम्हारे नंबर के साथ में रिकॉर्डिंग डालूंगा तुम्हारी। क्या कहना चाहते हैं? मैं कहना ये चाहता हूँ कि तुमने इतना बड़ा झूठ क्यों बोला कि मैंने अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान में गुस्ताखी की है। मैंने कौन सी गुस्ताखी की है? मुआविया के गांड में घुस जा। ये ना बात करोगे, करोगे बात? हैदम बस गाली पकने के लिए आते हो? ये तालीम सिखाई जाती है तुम्हारे वालदेन तुम्हें ये तालीम सिखाते हैं? तुम्हारे घर की तालीम यही है ना, तुम्हारे वालदेन भी ऐसे करते होंगे तो अपने वालदेन के